आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिससे खांसी और गले में जमा कफ की परेशानी से राहत पा सकते हैं। केला। अक्सर लोग जुकाम और खांसी होने पर केले का सेवन बंद कर देते हैं, मगर केला पोटेशियम से भरपूर होता है। इसके सेवन से शरीर में पानी की कमी पूरी होती है। साथ ही इसमें मौजूद इलेक्ट्रोलाइट्स और मिनरल्स इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करते हैं। ऐसे में इसका सेवन करने से सर्दी जुकाम में फायदेमंद होता है। अनानास। अनानास का सेवन करने से खांसी और बलगम को दबाने में मदद मिलती है। साथ ही फेफड़ों की सफाई भी होती है। अदरक और तुलसी। अदरक और तुलसी में एंटीबैक्टीरियल एंटीवायरल गुण होते हैं। इसका सेवन करने से कफ में आराम मिलने के साथ साथ आम सर्दी खांसी से भी छुटकारा मिलता है। इससे इम्यूनिटी तेज होती है। लहसुन। अदरक की तरह लहसुन भी गुणों से भरपूर होता है। तो 2-3 कलियां लहसुन की खाने से सर्दी खांसी जुकाम में राहत मिलती है और साथ ही इम्यूनिटी भी मजबूत होती है।